ઘરને આગથી બચાવવા માટે માટે સંઘર્ષ કરી રહ્યો હતો જમ્મુથી થી કિલોમીટર દૂર વાક્યચટા ગામ જ્યાં અચાનક જંગલમાં આગ લાગી હતી અને થોડી જ વારમાં આગ ફેલાઈને નજીકના ઘરોમાં પહોંચી ગઈ હતી જેમાંથી એક ઘર બાર વર્ષના અંકુશનું હતું આગને જોઈને અંકુશના દાદા પોતાના ઘરને બચાવવા આગ ઓલવવા નીકળ્યા હતા અને દાદાને એકલા જોઈને અંકુશ પણ ઝાડની ડાળીઓ તોડીને આગ ઓલવવામાં મદદ કરી હતી અને પોતાનું ઘર સલગવાથી બચાવ્યું હતું વાસ્તવમાં આ ઘરો રસ્તાથી દૂર હતા અને અગ્નિશામક વાહનો આ વિસ્તારમાં પહોંચી શકતા ન હતા તેથી આ માસુમ બાળકે તેના વૃદ્ધ દાદા સાથે મળીને પોતાનું ઘર બચાવ્યું जम्मू कश्मीर के कई जिलों में जंगल की आग इस वक्त प्रशासन और आम लोगों के लिए बड़ा सरदर्द बनी हुई है हम पहुंचे हैं समय सरईसर के इलाके में और आप देखेंगे ये तस्वीरें जो हैं ये सरईसर के ठीक पास जो है एक जंगल की है जहां आप देखेंगे जंगल की आग इस वक्त जो है यहाँ गाँव वालों के लिए जो है वो मुसीबत बनती जा रही है आप देखेंगे एक छोटा सा बच्चा अपने हाथों में आ, कुछ टहनिया लिए इस आग को बुझाने की कोशिश कर रहा है क्योंकि ये जो आग है उसके घर के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी है और ये जो इलाका है यहाँ पर प्रशासन की तरफ से ना तो आ, जो है वो आ, किसी तरह से फायर फाइटर्स या फायर टेंडर्स की जो गाड़ियां हैं वो पहुंच पा रही है इसलिए आप देखें ये लड़का है और इसके ठीक पीछे आ, जो है इसका घर है जिसको बचाने की आ, जो है कोशिश ये कर रहा है और ये आप देखेंगे तमाम इलाका जो है इस वक्त आग आग के कहीं आग कहीं कही इसको अपने आगोश में लेती जा रही है तमाम बन संपदा जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ जलकर खाक होती दिख रही है हालांकि फायर टेंडर्स की कई गाड़ियां जो हैं यहाँ पर लगाई गई थी जो हमें बताया गया है मगर यहाँ पर आपको बताऊं अभी तक इस आग के पा, काबू पाने के कोई कामयाबी ये कहेंगे कि कि प्रशासन को नहीं मिली है मगर जिस तरीके से लगातार हालात बने हुए हैं हैं वो बताते हैं कि जिन इलाकों में आग जंगल के इलाकों में लगी हुई है और वो अगर वो किसी तरह से इस घर धर, इन घरों के आसपास पहुंच रही है तो वह घर के लोग रातों को सो नहीं पा रहे है दिन को आ, इस चीज में लगे रहते हैं कि, कि किसी भी तरीके से इस आग पर काबू पाया जाए ताकि उनके घर उनकी जिंदगियां जो हैं वो बच सकें अजय इंडिया न्यूज सरुई सर